कोरोना एक विश्व महामारी का रूप ले चुका है। चीन से यात्रा करता हुआ यूरोप, अमेरिका होकर ये भारत आया, यहाँ भी ये भयानक रूप लेता जा रहा है। भारत के कई राज्यों को इसने बुरी तरह से प्रभावित किया है। कितनी जिंदगी इसकी भेंट चढ़ गई, कई लोग जिंदगी और मौत से जंग लड़ रहे हैं। बिहार में कोरोना ने भयावह रूप ले लिया है। हर दिन कई लोग इसकी चपेट में आ रहे हैं और कितनी जिंदगियां इसने समाप्त कर दी है। अब कोरोना समाप्त होगा ये तो वक्त बताएगा। फिलहाल जरूरी है हम डॉक्टर की सलाह माने। इस संबंध में पद्मश्री डॉक्टर के अग्रवाल ने बहुत सारी जानकारियां दी। कुछ खास बातें जो जानना जरूरी है वो ये, बच्चों से बच्चों में नहीं फैलता है कोरोना। बच्चों से बड़ों को भी नहीं होता संक्रमण। बच्चे जो 12 वर्ष से कम उम्र के हों, क्योंकि उससे अधिक उम्र के बच्चे बड़े जैसे लक्षण रखते हैं। मतलब घर में अगर किसी 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चे को कोरोना पॉजिटिव पाया गया, मतलब कोई बड़ा है जिसने उसे संक्रमित किया है। डॉक्टर अग्रवाल के अनुसार घर में पहला संक्रमित 12 साल से छोटा बच्चा हो ही नहीं सकता। 12 साल से कम उम्र के बच्चों में माइल्ड इन्फेक्शन होता है, मतलब 2 से 3 दिन फीवर रह सकता है, मुंह का मजा जा सकता है और सूंघने की क्षमता कम हो सकती है। साथ ही फीवरिश, गले में शिकायत, बॉडी रैशेज हो सकते हैं। चूंकि 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों में थाइमस ग्लैंड होता है, उनका इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। यही वजह है कि बच्चों के मामले में जटिलता कम पाई जाती है और उन्हें अक्सर सिर्फ होम क्वारंटीन किया जाता है और वो 3 दिनों में ठीक हो जाते हैं। बतौर डॉक्टर के अग्रवाल एक और अहम बात जिसका ज़रूर ध्यान दें, इस कोविड-19 काल में कोई भी खांसी की सिरप लेते समय उसके कंपोजिशन पर ज़रूर ध्यान दें और वो सिरप हरगिज़ ना लें जिसमें टर्बुटालिन और साल्बुटामॉल हो। इस कोविड-19 काल में कोई भी खांसी की सिरप लेते समय उसके कंपोजिशन पर ज़रूर ध्यान दें और वो सिरप हरगिज़ ना लें जिसमें टर्बुटालिन या साल्बुटामॉल मिला हो, क्योंकि इस कोरोना काल में ये ख़तरनाक हो सकते हैं आपकी जान के लिए। बिना डॉक्टर की सलाह के ऐसे भी कोई दवा न खाएं, खासकर इस कोविड-19 एरा में। सतर्क रहें और वही करें जो डॉक्टर आपको सलाह दें। लाइव सिटीज से शादाब मलिक की रिपोर्ट।